بسم الله الرحمن الرحيم ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماء ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم على نبيه وعلى آله وأصحابه أجمعين جي بسم الله کریں جی عن بعض الحكيم عن أبيه عن جده أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الإسلام فقال تفسير الإسلام کے تحت یہ بعض بن حکیم عن أبيه عن جده والی حسن بھی جا رہی ہے جی عن بعض الحكيم عن أبيه عن جده أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الإسلام فقال أن تسلم قلبك لله وأن تولي وجهك إلى الله وأن تصلي صلاة مكتوبة وتؤدي زكاة مكتوبة رواه أحمد. بحمد الله تعالى كتاب فضل الإسلام کے آج گیارہویں درس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم جامع مسجد القدوس میں جمع ہیں اور ہمارے سبق کا عنوان اسلام کی تفسیر کے متعلق جو کہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنی کتاب فضل الاسلام میں قائم کیا وہ ہمارے زیر مطالعہ ہے. اس ضمن میں ایک آیت شریفہ اور دو احادیث مبارکہ گزشتہ درس میں پڑھی جا چکی ہیں جن کی روشنی میں یہ بات پتہ چلی کہ اسلام کا معنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اپنے چہرے کو سپرد کر دینا ہر کسی سے منہ موڑ کے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف متوجہ ہو جانا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو لازم پکڑنا یہ ہے اسلام. اور اس کے ساتھ پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث میں اسلام کی تعریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارکان اسلام کو ذکر فرمایا جو کہ پانچ ہیں کہ الاسلام ان تشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. پھر اس کے بعد سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً مروی حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلم آئیڈیل مسلم کی یہ تعریف کی کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ. مسلمان وہ ہوتا ہے کہ اس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں. تو اس سے یہ بات پتہ چلی کہ انسان کے اسلام کا صرف اسے ہی نہیں بلکہ اس کے معاشرے کو بھی فائدہ ہوتا ہے. اس کے بعد آج جو حدیث پڑھی گئی ہے یہ مسند احمد کی حدیث ہے اور یہ درجہ حسن کی حدیث ہے. اس میں
ये बयान किया गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया इस्लाम के बारे में, इस्लाम क्या है, तो जवाब में आपने इरशाद फरमाया अन तुस्लिमा कल्बक लिल्लाह, इस्लाम ये है कि तू अपने दिल को अल्लाह के सुपुर्द कर दे, तेरा दिल अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए ताबे फरमा हो जाए और तेरी हमा किस्म की इबादात का महवर वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हो। व अन तुवल्लिया वजहका इलल्लाह, और इस्लाम ये है कि तू अपने चेहरे को भी अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ फेर ले, यानी सिर्फ आपका दिल ही नहीं बल्कि आपका चेहरा भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ ही मुतवज्जे हो। इन दोनों बातों को जमा किया जाए तो मफहूम ये निकलता है कि अगर आप इबादत करें तो वो भी सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला की, नमाज, रोज़ा, हज और इसी तरह सदका, खैरात, नजर व नियाज, इस्तिगासा, इस्तियाज़ा यानी मुसीबत में पुकारना, मा फौकल असबाब पुकारना, ये अल्लाह ताला के सिवा किसी और से ना हो, और दुआ, दुआ को भी इबादत करार दिया गया और दुआ ही को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दुआ ही हकीकत में इबादत है कि जिसमें इंसान अपनी तमाम तर लाचारगी को अल्लाह सुबहानहु व तआला के सामने रखते हुए अपने आप को अल्लाह का मोहताज करार देते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर अपने हाथों को फैलाता है और उसको राज़ी करता है और इस बात का इजहार करता है कि मेरा अल्लाह सुबहानहु व तआला के बग़ैर एक पल का भी गुजारा नहीं है। और वअन तुवल्ली वजहका इलल्लाह का माना कि आप जब कुछ चाहें, कुछ तलब करें तो आप की उम्मीदें तमाम की तमाम अल्लाह सुबहानहु व तआला के साथ ही वाबस्ता हों। जो नेकोकार शख्सियात हैं, फौत शुदगान हैं, उन की तरफ आप का चेहरा मबजूल ना हो, उन को आप अपने लिए हाजत रवा और मुश्किल कुशा और करनी वाला, भरनी वाला, समझने वाले ना हो, इसका माना है इस्लाम। और ना सिर्फ ये कि आपका दिल अल्लाह सुबहानहु व तआला के सुपुर्द हो और आपका चेहरा अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो, इसके साथ साथ अमली तौर पे भी आपने अपने इस इस्लाम के दावे को साबित करना है। और वो कैसे? फरमाया वअन तुसल्ली सलातल मक्तूबा, और ये कि तू फ़र्ज़ नमाज अदा करे। फ़र्ज़ नमाज की अदायगी के बग़ैर इंसान का इस्लाम मशकूक है। एक शख्स जो नमाज अदा नहीं करता और अपने बारे में मुसलमान होने का दावा भी वो करता है तो ये वो दावा है जो बग़ैर दलील के है। हर दावा अपनी दलील के साथ ही मोतबर समझा जाता है। तो इंसान अपने इस्लाम के दावे को साबित करता है रोज़ा रख के, नमाज पढ़ के, हज करके, ज़कात अदा करके, लेकिन नमाज के अलावा जितने भी ये काम हैं ये सब के सब एक लंबे अरसे के बाद इंसान पर फ़र्ज़ होते हैं। रमज़ान का रोज़ा वो 11 माह के बाद एक महीना आता है, और इसी तरह हज वो भी अगर साहिब इस्तेतात है तो उस पर फ़र्ज़ है, अगर साहिब इस्तेतात नहीं है तो ये अपने मुसलमान होने की दलील कैसे देगा। और इसी तरह ज़कात भी साहिब नसाब के ऊपर फ़र्ज़ है, हर किसी पर फ़र्ज़ नहीं है। तो फिर पीछे कलमा शहादत की गवाही के बाद अगर उसके पास इस गवाही या इस दावे की कोई दलील बाकी बच जाती है तो वो नमाज है। दिन में 5 वक्त उसका अल्लाह ताला के घर में हाजिर होना, मुसलमानों के साथ सफ़ बना के, पाँव के साथ पाँव, कंधे के साथ कंधा मिला के खड़े होना, ये इस बात की दलील होती है कि ये शख्स मुसलमान है। जो ये
कहता है अपने उस दावे में ये सच्चा है। फिर मज़ीद फरमाया वतुअद्दी अज़्ज़कात अल-मफ़रूदा, इस्लाम ये है कि आप फ़र्ज़ ज़कात को अदा करें। फ़र्ज़ ज़कात की अदायगी भी असलाफ़ के नज़दीक ऐसे ही समझी जाती थी अपनी अहमियत की वजह से जैसे नमाज है, और सहाबा किराम नमाज और ज़कात में फ़र्क नहीं किया करते थे। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यही बात फरमाई थी जब उन्हें खलीफा बिला फसल बनने के बाद जब बहुत से चैलेंजेस का सामना हुआ, उनमें से एक चैलेंज मानेहीन ज़कात का भी था, तो उस वक्त उन्होंने जिस जवां मर्दी के साथ इसका मुकाबला किया और ये कहते हुए कि जो शख्स नमाज और ज़कात के दरमियान फ़र्क करेगा मेरी तलवार उसका फ़ैसला करेगी, यानी वो नमाज और ज़कात को अलग अलग नहीं समझते थे, क्योंकि वो कहते थे कि अल्लाह ताला ने कुरान हकीम के बेशतर मुकामात पे नमाज और ज़कात को इकट्ठे ज़िक्र किया है, तो इसका मतलब ज़कात की अहमियत और इसकी हैसियत वो कोई मामूली नहीं है बल्कि नमाज जैसी फजीलत है इसकी। लेकिन ज़ाहिर है ये हर किसी पर फ़र्ज़ नहीं है, नमाज तो हर किसी पर फ़र्ज़ है ना, हर मुसलमान पर, मर्द औरत पर, लेकिन ज़कात के लिए या उसकी फ़र्ज़ियत के लिए इंसान का साहिब नसाब होना और उसके बाद हौलान हौल होना यानी उसके ऊपर साल का गुज़र जाना ये ज़रूरी है। और फिर अगर उसका ताल्लुक ज़मीनी पैदावार के साथ है तो फिर उसमें जो उश्र या निसफ़ उश्र वो फ़र्ज़ होता है उसका ताल्लुक साल के साथ नहीं है, बल्कि जब जब ज़मीन पैदावार देगी तब तब उसमें से उश्र या निसफ़ उश्र निकाला जाएगा। जी अगली हदीस पढ़िए जी। وعن أبي قلابة عن رجل من أهل الشام عن أبيه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الإسلام؟ قال أن تسلم قلبك لله ويسلم المسلمون بلسانك ويدك ويسلم چلے اگر اس کو آپ ایسے پڑھ لیں ويسلم المسلمون ويسلم المسلمون بلسانك ويدك جی قال أي الإسلام أفضل؟ قال الإيمان قال وما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت جی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا اسلام کے بارے میں، تو اب یہ ایک اور ناحیے سے اسلام کی تعریف اس میں کی گئی، اور ظاہر ہے اس حدیث کی بھی باب سے مناسبت واضح ہے کہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے باب تفسیر الاسلام کے عنوان سے یہ باب قائم کیا، تو ظاہر ہے وہ ایسی احادیث یا ایسے نصوص وہ یہاں پہ جمع کر رہے ہیں جن میں کسی نہ کسی اعتبار سے اسلام کی کوئی ڈیفینیشن کی گئی ہو، اسلام کی کوئی تفسیر، اس کا کوئی بیان کیا گیا ہو۔ تو اب اسی ضمن میں ایک یہ روایت بھی وہ لے کے آئے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اسلام کیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان تسلم قلبك للہ، اسلام یہ ہے کہ تو اپنے دل کو اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے جھکا دے، اپنے دل کو اللہ کے سپرد کر دے۔ یہ بات پچھلی حدیث میں بھی گزر چکی ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے دل کو سپرد کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی کی ہی عبادت ہو اور اللہ رب العزت کی ہی خوشنودی مقصود ہو اور اپنی حاجتیں بر لانے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف ہی آپ کا دل متوجہ ہو اور اللہ کی خوشنودی کو پانے کے لیے آپ جو امور عبادت بجا لائیں وہ اس طریقے پر ہوں جس طریقے پر اللہ خوش ہوگا، اور وہ طریقہ اسی شخصیت کا ہو سکتا ہے جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے خود تعلیم دی ہو، اس کا استاذ اللہ کے سوا اور کوئی نہ ہو اور وہ اللہ کا نبی ہے۔ یعنی اگر آپ اللہ رب العزت کی
खुशनूदी को पाना चाहते हैं, इबादत करना चाहते हैं, तो आप इस बारे में शुतर बेमुहार नहीं हैं कि आप जैसे मर्ज़ी चाहें इबादत करें। हमारे यहाँ बहुत से लोग ये समझते हैं कि अल्लाह को ही राज़ी करना है ना, नमाज़ ही पढ़नी है ना, जैसे मर्ज़ी पढ़ लो। नहीं, आपको ये इख्तियार नहीं है कि आप जैसे मर्ज़ी नमाज़ पढ़ें, बल्कि आपके लिए ज़रूरी है कि आप वैसे नमाज पढ़ें जैसे उस शख्सियत ने नमाज पढ़ी जिसकी इताअत को अल्लाह अपनी इताअत करार देते हैं। मैं युतिउर रसूला फ़कत अता अल्लाह। इसी तरह आपकी ज़िंदगी के तमाम मामलात उसी के उसवा की रोशनी में तय पाएँ जिसकी ज़िंदगी को अल्लाह ताला ने हमारे लिए बेहतरीन नमूना करार दिया हो, और वो जनाब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा और कोई शख्सियत नहीं है। सब शख्सियतों का एहतराम अपनी जगह पे, लेकिन ये मकाम और मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा किसी और को हासिल ना है, क्योंकि अल्लाह ताला ने बिला शिरकत गैरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान हकीम में जा बजा फरमाया है कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है, या इन्हीं के मुतालिक फरमाया है मैं युतिउर रसूला फ़कद अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा भी किसी और के बारे में कहा गया है? किसी के बारे में ये, किसी को ये एजाज़ हासिल नहीं है। और ये किसके बारे में कहा गया है कि जो कुछ तुम्हें वो दे दें वो ले लो, जिससे मना कर दें वो रुक जाओ, वो कौन है? वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वमा आताकुम रसूलु फ़खुदूहु वमा नहाकुम अन्हु फ़न्तहू। तो अगर आप अल्लाह की खुशनूदी पाने के लिए मुखलिस हैं और आपकी नीयत ये है कि आपसे सिर्फ़ अल्लाह राज़ी हो जाए, खास सारी दुनिया नाराज़ हो जाए, आप इस बात की परवाह नहीं करते, नीयत बहुत अच्छी है, लेकिन अगर आपका तरीक़ा दुरुस्त नहीं है तो आपकी सिर्फ नीयत का अच्छा होना वो आपको काम नहीं देगा। ये दुनिया के उमूर में भी ऐसे ही होता है, आपकी नीयत जो है किसी और शहर में जाने की हो, लेकिन आपने रास्ता कोई और पकड़ा हुआ हो, तो आपकी नीयत अच्छी होने के बावजूद आप कभी अपनी मंजिल पर नहीं पहुँच सकते। तो इसलिए अन तुस्लिमा कल्बका लिल्लाह के अंदर ये बातें शामिल हैं कि आपका दिल अल्लाह के सुपुर्द हो, और वो तब तक नहीं हो सकता जब तक आप इखलास के साथ अल्लाह की इबादत करने वाले ना हों, अल्लाह ही की रज़ा खुशनूदी को मुकद्दम रखने वाले ना हों, और उस खुशनूदी को पाने के लिए आपने तरीक़ा भी सही चुना हो, और वो तरीक़ा उसी का है जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये मकाम और मर्तबा अता फ़रमाया कि उसकी इताअत को अपनी इताअत करार दिया, और वो मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अल्लाह ताला उन्हें अपनी उम्मत की तरफ से बेहतरीन जज़ा अता फ़रमाए। फिर फरमाया कि आप इस्लाम के बारे में पूछते हैं, दूसरी बात फरमाया कि वयस्लमल मुस्लिमूना मिल लिसानी का वयादी का, यानी पीछे अन आया है, अन का अतफ़ इसके ऊपर भी आ जाएगा, तो फिर ये इसी को हम मंसूब पढ़ेंगे, वयस्लमल मुस्लिमूना, और सलामत रहें मुसलमान तेरी ज़बान से और तेरे हाथ से। ये है इस्लाम। आप कैसे मुसलमान हैं, आपकी ज़बान से ना कोई महफूज है ना आपके हाथ से कोई महफूज है, तो आप इस्लाम क्यों अभी जो है वो क्वालिफाई नहीं कर पा रहे। अगर आपकी ज़बान और हाथों से दूसरे मुसलमान महफूज ना हैं। फिर पूछने वाले ने पूछा अय्युल इस्लामी अफ़दल, पहले ये पूछा कि इस्लाम क्या है। जब इस्लाम के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इरशादात जारी फरमा दिए, फिर उसने दूसरा सवाल किया कि अय्युल इस्लामी अफ़दल, कौन सा इस्लाम ज़्यादा फजीलत वाला है। इससे पता चला कि इस्लाम के भी दरजात हैं, ईमान के भी दरजात हैं। ईमान कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो कोई जामिद हो, ना घटने वाली हो ना बढ़ने वाली हो, एक पत्थर की तरह आपकी जेब में है तो है, नहीं है तो नहीं है।
ईमान और इस्लाम ऐसी चीज़ नहीं है। ये हदीस भी और ऐसे बहुत से नसूस कुरान हकीम के भी और अहादीस शरीफा के भी इस बात के ऊपर दलालत करते हैं कि ईमान और इस्लाम इंसान का बढ़ता और घटता है, और ये बात पहले बयान की जा चुकी है। और इस हदीस में भी आगे इसके जवाब में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा रहे हैं उससे भी ये बात पता चलेगी कि इस्लाम और ईमान कोई अलग अलग चीज़ें नहीं हैं। इस्लाम के अंदर ही ईमान शामिल है, और ईमान जब कहा जाए तो ईमान बग़ैर इस्लाम के होता नहीं है, ईमान बग़ैर इस्लाम के नहीं होता और इस्लाम बग़ैर ईमान के नहीं होता। हाँ, जब इनको इकट्ठे ज़िक्र कर दिया जाए तो फिर ईमान से मुराद इंसान के कल्बी या बातनी आमाल होते हैं, और इस्लाम से मुराद फिर इंसान के ज़ाहरी आमाल होते हैं, जैसा कि हदीस जिब्रील की रोशनी में ये बात बयान की जा चुकी है। अब देखिए, पूछने वाले ने पूछा, अय्युल इस्लामी अफ़ल, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कौन सा इस्लाम ज़्यादा फजीलत वाला है? तो आपने इरशाद फरमाया, अल ईमान, ईमान सबसे फजीलत वाला इस्लाम है। यानी आपके दिल में ईमान मजबूत हो जाए, आप ईमान पे साबित कदम हो जाएं, आपके दिल में ऐसा ईमान आ जाए कि फिर शक की कोई गुंजाइश बाकी ना रह जाए। वो जो अल्लाह सुबहाना हुआ ताला ने सूरतुल हुजुरात में इरशाद फरमाया, इन्नमल मुमिनून अल्लदीन आमनु बिल्लाहि व रसूलिहि थुम्मा लम यरताबू वजाहदू बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह उलाइका हुमुस सादिकून। सही मानों में तो मोमिन वो हैं जो अल्लाह पर और उसके रसूल पर ईमान लाए, ऐसा ईमान लाए कि फिर किसी शक में मुब्तला ना हुए। ये उनके ईमान की मजबूती का आलम, ये है वो ईमान जो अल्लाह ताला ने सहाबा का ईमान करार दिया है। फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिह फ़क़द इहतदऊ, और हम जैसों को ये कहा कि अगर तुम भी उनके ईमान जैसे ईमान लाओगे तब हिदायत पाओगे, वरना ये डमाडोल वाला मामला, इसका मतलब अभी ठीक है तुम ईमान लाए हो लेकिन अभी ईमान ने मजबूती नहीं पकड़ी, तुम्हारे दिलों में ईमान जागुजी नहीं हुआ, इसलिए तुम ये कहो कि कुलू अस्लमना, हम इस्लाम लाए हैं। तो इसलिए आपने इरशाद फरमाया कि इस्लाम, कौन सा इस्लाम अफजल है? फरमाया अल ईमान, ईमान ये मजबूत होना चाहिए, क्योंकि ईमान आपके तमाम आमाल की असास है, बुनियाद है, और इसी बुनियाद पर आपके सारे के सारे आमाल दुरुस्त करार पाते हैं। अगर ये ईमान ना हो फिर अमल अपने हुजम और अपनी जसामत और अपनी तादाद और कसरत की वजह से, ख़ा कितना ही ज़्यादा क्यों ना हो, अल्लाह सुबहाना हुआ ताला के हाँ उसकी हैसियत परे काह जितनी भी नहीं है, वो राख की तरह उड़ा दिया जाने वाला है। तो असल ईमान है जो अमल सालेह को कीमती बनाता है। कोई भी अमल ईमान के बग़ैर हो वो एक फूटी कोड़ी का भी नहीं बिकेगा, उसकी कीमत इतनी भी नहीं होगी। और ऐसे बहुत से आयात और नसूस मौजूद हैं कि जिनसे हमें ये बात पता चलती है कि मक्का के जो मुशरिक थे वो बहुत से अच्छे अच्छे आमाल सर अंजाम देते थे, लेकिन चूंकि पीछे ईमान नहीं था तो उनके आमाल उनके कुछ काम ना आए। तो फिर आपके इस्लाम में सबसे आला चीज़ वो आपका ईमान है, वो जिसकी वजह से आपकी नमाज कबूल होगी, आपका रोज़ा कबूल होगा, आपका सदका खैरात कबूल होगा, आपका किसी के साथ खैर खाही करना वो कबूल होगा, हत्ता कि ये ईमान है जिसकी वजह से आपका सोना भी इबादत बन जाएगा, आपका खाना पीना भी
इबादत का दर्जा हासिल कर लेगा। ये ईमान ऐसी कीमती चीज़ है, ईमान है जिसकी वजह से आदतें भी इबादतें बन सकती हैं, और अगर ईमान ना हो तो फिर इबादतें सिर्फ आदतें रह जाती हैं। और आदतों का आपको फ़ायदा आपके रूटीन की वजह से तो हो सकता है, अल्लाह के यहाँ उसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी ईमान के इस्तेहज़ार के लिए फरमाया कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नियतों पर है। आप किस नियत से, किस इंटेंशन से उस काम को बजा ला रहे हैं, उससे उस काम का मूल पड़ेगा, वरना उसका कोई जो है मूल नहीं पड़ेगा। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस सवाल के जवाब में कि अय्युल इस्लाम अफ़दल, फरमाया कि अल ईमान। फिर पूछने वाले ने पूछा वमल ईमान, ए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये इरशाद फरमाइए कि ईमान क्या है। यानी ये तो आपने हमें बता दिया कि सबसे बेहतरीन इस्लाम ईमान है, तो ईमान क्या है। तब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जवाब इरशाद फरमाया अन तुमिन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल बअथि बादल मौत। ईमान ये है कि तू अल्लाह पर ईमान रखे, उसकी वहदानियत पर, उसके खालिक मालिक माबूद और रब होने में, और मिन जुमला तमाम सिफात में उसके वहदहु ला शरीक लहु होने पर ईमान रखे। ये माना है अल्लाह पर ईमान लाने का। अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब अल्लाह को मानना नहीं है, ये बात ज़हन में रखिए। अल्लाह को मानना अल्लाह पर ईमान लाना नहीं है। अगर ये कहा जाए तो मुशरिक कौन सा अल्लाह का इनकार करते थे? मुशरिकों ने अल्लाह का इनकार तो नहीं किया था। फिर अगर आप ईमान की ये तारीफ़ करेंगे कि अल्लाह को मानो, तो वे तो मुशरिक भी मोमिन हो गए, क्योंकि उन्होंने अल्लाह का इनकार तो नहीं किया था। इस माना में यहूदी भी मोमिन हो गए, नसारा भी मोमिन हो गए, क्योंकि वो सब अल्लाह को मानते थे। किसी को मानना ये और बात है, किसी को वैसे मानना जैसा कि वो है, ये हकीकत में ईमान होता है। मुशरिकों ने, यहूद ने, नसारा ने अल्लाह को माना, लेकिन वैसे नहीं माना जैसा कि वो है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और आपसे पहले तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने हमें अल्लाह का वो तारुफ करवाया जैसा कि अल्लाह है। अब यहूद ने माना, अल्लाह को माना, लेकिन उज़ैर को अल्लाह का बेटा करार दे दिया, अल अय्याज़ु बिल्ला। और नसारा ने माना, मसीह अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार दे दिया। मुशरिकीन ने माना, अल्लाह के साथ औरों को भी शरीक कर दिया और फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां करार दे दिया। तो कहने को इन सब ने माना है, लेकिन वैसे नहीं माना जैसा कि अल्लाह है। और अल्लाह कैसा है, वो अल्लाह ताला ने जो अपना तारुफ खुद फरमाया वो क्या है, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। और आयात तौहीद बेशुमार हैं जिनका इस्तिक्सा करना मुमकिन नहीं है इस मजलिस में। तो अंतुमीना बिल्लाही, ये कि तू अल्लाह पर ईमान लाए, व मलाइकतिही, और उसके फरिश्तों पर ईमान लाए, फरिश्तों को भी वैसे मानना जैसे कि वो हैं। फरिश्तों के बारे में ये कहना कि वो खैर की ताकतें हैं, ये फरिश्तों को मानना नहीं है, या फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां समझना। जिस तरह वो फरिश्तों पर ईमान नहीं है, ऐसे ही फरिश्तों के वजूद का इनकार करके उनको खैर की ताकतें समझना, ये भी फरिश्तों पर ईमान नहीं है। फरिश्ते क्या हैं? अल्लाह ताला की मखलूक हैं, जिनको अल्लाह ताला ने नूर से पैदा किया है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी मुख्तलिफ ड्यूटियाँ लगाई हैं।
और वो अल्लाह सुबहानहू व तआला की दिन रात तस्बीह करते हैं, उसकी सना बयान करते हैं। युसब्बिहून अल्लैल वन नहार ला यफ्तुरून, वो थकते भी नहीं हैं। इन सब के बावजूद उनका अल्लाह की इबादत में कोई हिस्सा नहीं है, अल्लाह के वो शरीक नहीं हैं। और उनका नूर से पैदा होना ये इस बात को लाजिम नहीं है कि नऊज़ु बिल्लाह वो अल्लाह सुबहानहू व तआला की औलाद हैं। इसी तरह वकुतुब ही, और उसकी कुतुब पर तू ईमान रखे। कुतुब पर ईमान, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किताबें नाजिल फरमाईं, वो तौरात हो, इंजील हो, ज़बूर हो, कुरान हकीम हो, या अंबिया अलैहिमुस्सलाम को दिए गए सहीफ़े हों, उन सब पर आपका ईमान हो कि ये सब के सब मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह थे, अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा। और इन के उतारे जाने में कोई शक नहीं है, जिस तरह अल्लाह सुबहानहु व ताला ने कुरान हकीम को लारेब नाजिल किया, इसी तरह तौरात, इंजील, ज़बूर और तमाम सहीफ़ों को भी लारेब नाजिल किया। लेकिन कुरान हकीम के अलावा तमाम कुतुब और सहीफ़े वो एक महदूद वक्त तक के लिए थे, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी हिफाजत का ज़िम्मा नहीं लिया। जो अल्लाह ने उतारे थे वो लारेब थे, लेकिन जो अब हैं, चूँकि अल्लाह की हिफाजत का ना अल्लाह ने ज़िम्मा उठाया और ना ही कुरान के आने के बाद उनकी हाजत थी, जो अब हैं वो लारैब नहीं हैं। अगर आज कोई चीज़ लारैब है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ कुरान हकीम है। लेकिन उन सब किताबों के ऊपर हमारा ईमान कि अल्लाह ने उनको उतारा, लेकिन अमल के एतबार से ईमान सिर्फ़ और सिर्फ़ कुरान हकीम पर होगा। अगले बाब के अंदर इंशाल्लाह ये बात तफसील से आ रही है, बल्कि उसके बाद वाले बाब में, कि कुरान हकीम से इस्तिग्ना किया जाएगा, कुरान हकीम को काफ़ी समझा जाएगा। कुरान के उतर जाने के बाद तौरात से भी हिदायत नहीं हासिल की जाएगी, इंजील से भी हिदायत हासिल नहीं की जाएगी। अगर किसी और नबी का हमें सहीफ़ा मिल जाए, उससे हिदायत हासिल करने की हमें हाजत ना है। कुरान हकीम ने हमें हर चीज़ से मुस्तगनी कर दिया है, बेपरवाह कर दिया है, कुरान हमारे लिए काफ़ी हो गया है। तो किताबों पर ईमान का मतलब साबिका तमाम कुतुब का अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा होने पर ईमान, लेकिन अमल के एतबार से उन पर अमल नहीं किया जाएगा, बल्कि सिर्फ और सिर्फ कुरान हकीम पर ईमान। तो कुरान हकीम पर ईमान दो एतबार से, और साबिका कुतुब पर ईमान एक एतबार से। वो क्या है कि वो भी अल्लाह की तरफ से मुनज़्ज़ल थी, और कुरान हकीम पर ईमान ये भी अल्लाह की तरफ से मुनज़्ज़ल है और यही हमारे लिए काबिल अमल है। ये दूसरे एतबार से इसके ऊपर ईमान हो गया। व रसूल ही, और उसके रसूलों पर ईमान, तमाम रसूल अम्बिया अलैहिमुस्सलाम अल्लाह सुबहानहू व ताला के चुनीदा बंदे थे, जिन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वही नाजिल फरमाई, बाज़ को बाज़ पर फजीलत बख्शी, बाज़ को अल्लाह ताला ने अपने कलाम के लिए चुना, और जितने अंबिया हैं उनमें से रुसुल का मुकाम ज़्यादा है, और जितने रुसुल हैं उनमें से पांच उलुल अज़म का मुकाम बाकी रुसुल के निस्बत ज़्यादा है। वो कौन हैं पांच उलुल अज़म पैगम्बरों के नाम को क्या क्या हैं जी? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, और जनाब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर इन पांच में से भी
दो का मकाम और मरतबा सबसे ज़्यादा है। वो दो कौन कौन से? इब्राहीम अलैहिस्सलाम और जनाब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दो शख्सियतें हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबूवत भी अता फ़रमाई, रिसालत भी अता फ़रमाई, इसके साथ साथ इनको अपने खलील बनाया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अपना खलील बनाया और मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अपना खलील बनाया। और फिर इन दो में से भी सबसे ज़्यादा मुकाम और मर्तबा मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। और इन रसूल के ऊपर ईमान में ये बात शामिल है कि किसी रसूल की इस तरह फजीलत बयान करना दुरुस्त नहीं है कि किसी दूसरे नबी और रसूल की हकारत हो रही हो, अलैयाज़ु बिल्लाह। और रसूलों पर ईमान भी अल्लाह ताला की किताबों पर ईमान की तरह दो लिहाज से होगा। तमाम रसूल पर ईमान एक एतबार से और मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान दो एतबार से। तमाम रसूल के ऊपर ईमान उनके सच्चा होने और उनके अल्लाह का चुनीदा होने, अल्लाह की तरफ से उनके ऊपर जो है वो वही के उतरने पर ईमान। लेकिन मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ नबी और रसूल बल्कि आज अगर हम कोई अमल करेंगे तो वो भी सिर्फ़ और सिर्फ मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फरमा बरदारी में। हमारे लिए उसवा सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात होगी जो मुकम्मल तौर पे उसवा है, मुकम्मल तौर पे उसवा है बग़ैर किसी इस्तिस्ना के। और वलबासी बादल मौत, और ईमान ये है कि मरने के बाद जी उठने पर आप यकीन रखें कि आप मरने के बाद ख़त्म नहीं हो जाएंगे कि एक दफ़ा मौत आ गई बस कब्र में डाल दिया गया या उसको जला दिया गया या पानी में बहा दिया गया फिर बस ख़त्म हो गए, एक कहानी थी जो ख़त्म हो गई। नहीं, मौत के आने का माना कि इंसान के पास जो अमल की मोहलत थी वो ख़त्म हो गई। अब जो आमाल इंसान ने इस दुनिया में रहते हुए अच्छे या बुरे किए, जो अकायद उसने सही या गलत अपनाए, जिन अफकार के ऊपर वो चलता रहा, उन सब का हिसाब होगा। और मरने के बाद जी उठने पर ईमान के अंदर कब्र में मिलने वाली नेमतें और कब्र में आने वाला अजाब, उन सब पर ईमान भी इसके अंदर शामिल है। इसी तरह जन्नत पर ईमान, जहन्नम पर ईमान, रोज़े महशर पर ईमान, शफाअत पर ईमान और पुल सिरात पर ईमान, उस दिन की होलनाकियों पर ईमान, और जन्नत और जहन्नम के हमेशा रहने पर ईमान, ये सारी की सारी बातें वलबास बादल मौत के अंदर शामिल हैं। और जो इंसान अपने आमाल इस अलबास बादल मौत को सामने रखते हुए अंजाम देगा, उसके आमाल दुरुस्त करार पाएंगे और उसी के आमाल कार आमद होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अब्दुल्ला बिन जुदान नामी एक शख्स के मुतालिक पूछा, सही मुस्लिम शरीफ की यह हदीस है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम, अब्दुल्ला बिन जुदान बड़ा अच्छा आदमी था, वो सिला रहमी किया करता था, वो ग़ुलामों को आज़ाद करवाता था, सदका किया करता था, इतने अच्छे अच्छे काम करता था, क्या ये काम उसके फ़ायदा के लिए होंगे? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जवाब में सारी बात समझा दी। आपने फरमाया उसने कभी भी ज़िंदगी में ये नहीं कहा था रब्बिग़फिरली ख़तीअती यौमद्दीन, ऐ मेरे रब
बदले के दिन मेरी ख़ताओं को मुआफ़ कर देना। माना क्या है कि उसने कभी भी क़यामत के दिन पर ईमान रखा ही नहीं था, इसलिए उसकी सारी की सारी नेकियां जो बज़ाहर दिखने में अच्छे काम लगते हैं और ज़ाहिर है इनका फ़ायदा लोगों को हुआ भी, लेकिन उसके लिए वो कार आमद ना हो सके। तो हमारा जो मरने के बाद जी उठने पर ईमान है, इस बात का तकाजा ये है कि अगर हम नमाज पढ़ें तो अपनी आखिरत को जहन में रखते हुए, आखिरत के लिए हम रोज़ा रखें, आखिरत के लिए, जन्नत के लिए, जन्नत चाहने के लिए, जहन्नम से बचने के लिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की भी यही सिफत बयान फरमाई है और नेकोकार बंदों की भी, कि वो अल्लाह को खौफ और तमा के साथ पुकारते हैं, खौफ भी खाते हैं उसके अजाब से, उसकी जहन्नम से, और उनको दिल में लालच भी है उसकी खुशनूदी का, उसकी जन्नत का। अगर आप जन्नत की लालच में कोई काम करते हैं, अल्लाह की कसम ये ऐन इखलास है। जन्नत की लालच में काम करना ये इखलास है। जहन्नम से बचने के लिए कोई काम करना या किसी काम से रुक जाना ये ऐन इखलास है, ये इखलास के मुनाफी नहीं है। गुमराह सूफियों की बातें वो अलग हैं, जिनमें से किसी ने ये कहा कि मेरा जी चाहता है कि मैं जहन्नम को बुझा दूं और जन्नत को आग लगा दूं, ताकि इन दोनों का किस्सा ही ख़त्म हो, फिर मैं बड़ी तवज्जो और सुकून के साथ सिर्फ अल्लाह के लिए इबादत करूं। ये बातें सुनने को भली मालूम होती हैं, लेकिन कुरान और सुन्नत से इनकी तायद नहीं होती। क्या आप अपने आप को अल्लाह की रहमत से मुस्तगनी समझते हैं कि अल्लाह मैं तेरी इबादत करूंगा तेरे लिए, उसका तुझे फ़ायदा हो, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरी खैर है, आपकी इबादतों की अल्लाह को ज़रूरत नहीं है। इसलिए ये शेर भी गलत है, सजदों के इवज फिरदौस मिले ये बात मुझे मंजूर नहीं, बेलोस इबादत करता हूँ, बंदा हूँ तेरा मजदूर नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नबियों के बारे में सूरतुल अंबिया उठा के देखिए, जलीलुल क़दर अंबिया अलैहिमुस्सलाम का जिक्र फरमाने के बाद अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, वयुसारिऊना फिल खैरात वयदऊना रगबन व रहबा वकानू लना खाशिईन, नेकियों में सब कतले जाने वाले, आगे बढ़ने वाले, लपकने वाले, और वो हमें पुकारते थे रगबत के साथ भी और रहबत के साथ भी, और वो हमारे लिए खुशू करने वाले थे। तो जन्नत चाहना ये हमारी ज़रूरत है, जन्नत हमारी ज़रूरत है, जहन्नम से बचना हमारी ज़रूरत है। जिस तरह हम दुनिया में अल्लाह सुबहानहु व ताला की नेमतों से बेपरवाह नहीं हो सकते, आखिरत का मामला तो इससे भी ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसलिए अल्लाह को वो बंदे पसंद हैं जो कहते हैं रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना वकीना अज़ाब अन्नार। तो जो भी करें वो अपनी आखिरत के लिए करें, और ये खालिसतन अल्लाह के लिए करना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह ताला ने जन्नत को पैदा फरमाया तो उसे फरमाया अंति रहमती अरहमु बिकी मन अशा, तू मेरी रहमत है, मैं जिस पर चाहूँगा तेरे साथ रहमत करूँगा। यानी इसका मतलब आप जब कहते हैं कि मुझे जन्नत की ज़रूरत नहीं, आप कहते हैं मुझे अल्लाह की रहमत की ज़रूरत नहीं। अगर अल्लाह की रहमत ना हो तो हमारे पास बचता क्या है, कोई चीज़ बचती है न दुनिया की ना आखिरत की। और जहन्नम को पैदा फरमाया तो अल्लाह ने फरमाया अंति अजाबी उअज़्ज़िबु बिकी मन अशा, कि तू मेरा अजाब है,
जिस पर मैं चाहूंगा उसे तेरे जरिए अजाब दूंगा। तो इसलिए जन्नत की लालच में इबादत करना, जहन्नम के खौफ से इबादत करना, ये ऐन इखलास है। और अल्लाह ताला ने इसी जन्नत का तो सौदा किया है अहले ईमान के साथ। इन अल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना। यकीनन अल्लाह ने सौदा कर लिया है अहले ईमान से उनकी जानों और उनके मालों का, बदले में उनके लिए जन्नत है। और आप कहें कि मैं बंदा हूं तेरा, मजदूर नहीं, मुझे जन्नत नहीं चाहिए सजदों की। बस अगर आपको जन्नत से बेदखल कर दिया जाए या जन्नत से महरूम कर दिया जाए, आप कहां जाएंगे? जन्नत के बाद जहन्नम के अलावा कोई और चीज है? इसलिए ये गुमराही की बातें हैं। हर दिल को अच्छी लगने वाली बात सही नहीं होती। सही बात वो है जो कुरान और सुन्नत पे पेश की जाए और वहां से तस्दीक लग जाए तो सही है। हमारी अकल मयार थोड़ी है किसी चीज के सही या गलत होने का। तो इस हदीस में कितनी ईमानियात का जिक्र हुआ? 5 का। लेकिन हदीस जिब्रील में 6 का जिक्र है और उसमें तकदीर का भी जिक्र है। तो किसी एक नस से मसला जो है ना वो कायम नहीं होता। उस माना की तमाम नुसूस, अहादीस और आयात सब की सब को जमा करके फिर वो बात की जाती है। तो अब महज इसकी बिना पे ये कहा जाए कि तकदीर पर ईमान ईमान के अंदर शामिल नहीं है, ये बात गलत होगी। तकदीर पर ईमान नहीं होगा तो इंसान का कोई अमल कबूल नहीं होगा। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला के फरमाने के मुताबिक, अगर वो शख्स जो तकदीर पर ईमान नहीं रखता, अगर ओहद पहाड़ के बराबर सोना भी खर्च कर दे, अल्लाह उसको कबूल नहीं करेगा। तो किसी एक आयत या हदीस को लेके बाकी तमाम आयात और अहादीस से इस्तिग़ना बरतना, ये कोई इल्म की अलामत नहीं है। जो लोग बग़ैर असातिज़ा के और बग़ैर उलमा के और फ़हमे सलफ़ के बग़ैर वो ये समझते हैं कि जनाब मैंने कुरान में ये पढ़ा है, मैंने हदीस में ये पढ़ा है, उनका फ़हम और उनका वो बयान करना वो काबिल एतमाद नहीं होता। वो ऐसे ही होते हैं। अल्लाह ताला हमें सही मानों में इस्लाम को समझने, उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। इस अजीम नेमत की अल्लाह ताला हमें कदर की तौफीक अता फरमाए और इसके ऊपर अल्लाह का शुक्र बजा लाते रहने की तौफीक अता फरमाए। इसी के ऊपर ज़िंदा रखे और इसी पर हमारा खात्मा फरमाए और इसी के साथ अल्लाह ताला हमें क़यामत के दिन उठाए और इसी के ऊपर ईमान की तौफीक के साथ साथ अमल की तौफीक भी अता फरमाए और कब्र में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको हमारे लिए गवाह बना दे। अकूलु कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व आख़िरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। किसी का कोई सवाल है तो पूछ लें।